हाँ फॉर द क्राउन मतलब राजा के लिए, प्रोटेक्टेड फ्रॉम हू, प्रोटेक्टेड फ्रॉम पीपल, क्योंकि पीपल आर कॉज प्रॉब्लम इन द वर्ल्ड, सो इट इज बी प्रोटेक्टेड फ्रॉम पीपल, एंड दैट इज व्हाट एक्चुअली हैपेंड इन द फॉरेस्ट एरियाज. सो व्हाट रियली हैपेंड इन अ सेंस, व्हेन यू हैड, व्हेन दिस बिगन टेकिंग प्लेस, देयर वाज अ होल रीस्ट्रक्चरिंग ऑफ थ्री थिंग्स विच हैपेंड. मतलब जो लोगों के जीवन में तीन बहुत बड़ा बदलाव आया, एक है बिटवीन पीपल एंड आउटसाइडर्स, क्योंकि आउटसाइडर बोला कि ठीक है हमारा है आपका नहीं है. दूसरी बात पीपल देमसेल्फ, उसी समूहों में, क्योंकि अभी प्राइवेट प्रॉपर्टी आ गए, कई लोगों को जमीन दिए गए, कई लोगों को जमीन नहीं दिए गए, कई लोगों ने कई लोगों की जमीन दिए, दूसरे लोगों से भी जमीन दिए. द विदन कम्युनिटी विच वॉज लेस सैटिस्फाइड, एकदम अनसैटिस्फाइड था ऐसी बात नहीं है, लेकिन दे नाउ बिकेम अ चेंज विद इन कम्युनिटीज. और तीसरी बात है जो रिस्ट्रक्चरिंग हुआ इज द कम्युनिटी टू द टेरिटरी एक्सटेंड. Because if you go to see, and I see, मैंने कहा था सुबह में शुरू में कि a difference between a Dalit community and an Adivasi community is the sense of territory. You have an Adivasi community. There are many Adivasi communities which may not have a sense of territory also. There are, like in Mali, there are Afghans who don't have a sense of territory. But I will come to that, just hook up to that later. But here you have a thing about sense of territory also changes. There's a restructuring of the Adivasi with the non-Adivasi, of the Adivasi community within itself, and thirdly, the Adivasi community regarding its existence in this territory. Ye sab badlav aaye. So obviously, there has been a big change which has happened in people's lives. And this continued. So this was in, we can say, in colonial period, British के ज़माने में. अभी के बारे में क्या? अभी के बारे में उससे भी ज़्यादा होगा. Because what was being done in the name of colonialism continued in the name of nation building. कल की बात, I think Jesse has spoken about nation. In the name of nation building, the same thing has continued. The forests have to be protected, not because the Adivasis survive on the forests. The Adivasis in the forest has to be protected because the nation has to survive on the forests. Dams have to be constructed, not because the Adivasis don't have drinking water. Dams have to be constructed because other people do not have water for the industry. Mines have to come up. That was what we discussed about yesterday. Because we require whatever for ourselves, and that there are some people who are going to be displaced by those mines is not considered. If you go to see from 1950 to 1991, there have been 4,000, roughly 4,000 mines. Which have come up, and roughly 3,500 of them have an Adivasi names. There are similar figures for dams, and this is all being done in the name of nation building. यदि देश आगे जाना है, तब कई लोगों को मार ही खाना पड़ेगा. That is the given development model. It is a development model which is predatory in nature, which is parasitic in nature. मतलब यदि मुझे जीना है, I have to live off you. आपसे खून नहीं मिलेगा, but I cannot survive. ये है development model. सही है क्या? सही है. I cannot survive without drinking your blood. In this is, and this is how obviously an Adivasi would feel if he is going.
गोइंग थ्रू दिस इन डे टू डे एक्सिस्टेंस। कौन बोले बॉम्बे से हाल ऊपर तो बॉम्बे के लोगों में पूछूंगा वेयर इज योर एयरपोर्ट, वेयर इज योर एयरपोर्ट, पहले बोले सीखे वेट इंटरनेशनल एयरपोर्ट सहार, सहार ना सहार जो है वहां आदिवासी गांव भी थे जो भी आदिवासी गांव ठीक। आपके दूध कहां से आते हैं, आपके दूध कहां से आते हैं, आर्य, आर्य में कौन लोग रहते हैं वहां, वहां आदिवासी है। आपका जो संजय गांधी नेशनल पार्क जो है मतलब आपके मनोरंजन के लिए जहां आप जा सकते हैं वहां कौन रहते हैं, मतलब वी आर सीइंग द लेवल ऑफ प्रोविजन ऑफ मिल्क, वी आर सीइंग प्रोविजन ऑफ रिक्रिएशन, प्रोविजन ऑफ योर ऑफ द ट्रांसपोर्ट सर्विसेज, दैट द डेवलपमेंट ऑफ मुंबई सिटी डिपेंड्स ऑन टेकिंग रिसोर्सेस अवे फ्रॉम एन आदिवासी। और पीने की बात है, पानी कहां से आते हैं, पानी कहां से आते हैं, वैतरणा, वैतरणा कहां है, शाहपुर तालुका, शाहपुर तालुका है आदिवासी, वैतरणा हादसा, अरे पगाई गए बड़े बजाओ के अंदर जेठा के बीच में माइंड उसमें हाँ अपर वैतरणा मिडिल वैतरणा ऑल द वैतरणा द थ्री वैतरणा ऑल दैट इज कमिंग इन आदिवासी। सो योर वाटर, योर ट्रांसपोर्ट, योर एंटरटेनमेंट, योर मिल्क एंड मच मोर ऑल्सो, ये कहां से आता है, इट ओनली कम बिकॉज डेवलपमेंट इज बीइंग व्यूड एज बीइंग टेकिंग फ्रॉम समवन टू हैव डेवलपमेंट योरसेल्फ। इनफैक्ट टुडे व्हाट हैज हैपेंड इन डेवलपमेंट इज दैट पहले इट वाज लुक्ड अपॉन एज बीइंग डेवलपमेंट एज ओके ठीक है, इन द प्रोसेस ऑफ डेवलपमेंट विकास की प्रक्रिया में कई लोग आगे जाएंगे कई लोग पीछे, लेकिन अभी विकास का प्रक्रिया ऐसा है कि एक्सप्रोप्रिएशन ऑफ राइट्स हैज बिकम अ प्री कंडीशन फॉर डेवलपमेंट। मतलब कई लोगों से न छीन के दूसरों का विकास हो नहीं सकता। इट इज नॉट अ केस कि विकास की प्रक्रिया में कई लोग आगे जाएंगे कई लोग पीछे रहेंगे, द होल द वे डेवलपमेंट इज बीइंग लुक्ड एट एंड इन दिस थिंग इट इज मोर सो द आदिवासी, क्योंकि रिसोर्सेज है जो संसाधन जो है पूरे भारत में, और वो संसाधन जो है वो जंगल के संसाधन होंगे, वे माइनिंग के संसाधन होंगे, वे पानी के संसाधन होंगे, ज्यादा से ज्यादा ये सब रिसोर्सेस है आदिवासी इलाकों में। छत्तीसगढ़, झारखंड, मध्य प्रदेश, उड़ीसा और महाराष्ट्र के भाग है जरूर, कई भाग जो है कल्चरली बोल सकते, आंध्र प्रदेश, सेंट्रल इंडिया बेल्ट इज हाईली रिच इन रिसोर्सेस। And therefore, what we are seeing more and more, and this is again something we should see worldwide. What has been experienced in India? कि इन इन इलाकों में you heard of things, काशीपुर के बारे में सुना है? कई लोगों ने काशीपुर के बारे में सुना होगा, ओडिशा में, वहाँ तो बहुत सारे माइनिंग होते हैं, हाँ? अभी जो ये जो हुआ है बंगाल में नक्सलों के साथ माओवादियों के साथ लालगढ़ में जहां ये शुरू आया बहुत पहले से, लेकिन जो देयर वाज अ स्पार्क व्हिच स्पार्क ऑफ थिंग्स वो था जहां एक गांव में जिंदाल का जो ग्रुप है उन्होंने वहां एक स्टील प्लांट 3000 हेक्टेयर जमीन पे एक स्टील प्लांट को खड़ा करना था, और उसी वक्त के नक्सलवादियों ने जब बुद्धदेव भंडारे वापस जा रहा था एक लैंडमाइन, कुछ माइन कुछ लैंडमाइन रखे थे और बॉम्ब्स फोड़ हुआ था,
और इट वाज अबाउट स्टील मनी. वी आर टॉकिंग अबाउट ये जो फायरिंग हुआ था गए 3-4 साल में उड़ीसा में, कहां पे काशीपुर में था, आदर्शपुर नहीं जसपुर नहीं सही, नंदीगांव में, नंदीगांव बंगाल में, ठीक है. आई कांट गेट द वर्ड दिस टाइम. इट इज ऑल टेकिंग प्लेस रिगार्डिंग रिसोर्सेज. वॉट एवर हैव बीन द काइंड ऑफ क्लैशेस, यूज द वर्ड क्लैश, द काइंड ऑफ झगड़ा, व्हाटएवर यू वांट टू यूज, हैज बीन टेकिंग प्लेस ओवर रिसोर्सेज. And this we can see all over the world. If you go to Africa, you go to Nigeria, you have oil companies, so there's a lot of rich in oil. You have the shale company. Shale company jo pehle ka apna jo BP tha, uski HK humne se ek aur bumper shale tha. Wo shale company jo hai, wahan ke jo ongoing drive hai, unko khatam kar dala hai almost. Ve log, un logon ne virodh kiye the. We do not want this oil to be taken out from our lands because our whole economy, our ecosystem is being destroyed. You have in South America, South America you have two types. One you have to think about logging, commercial logging. Logging का मतलब है कि जो timber जो है, जो जंगल में जो सब लकड़ी जो है, वहाँ clear करने के लिए, plantation के लिए, वहाँ बहुत चलता है और वहाँ का भी mining के लिए. साउथ अमेरिका में पेरू चिली वो साइड वहां अगेन फॉर रिसोर्सेस उसी पे. एंड देयरफॉर द क्वेश्चन व्हिच अराइजेस इज फॉर द आदिवासी एरिया इज हु ओन्स दीज रिसोर्सेस. और आदिवासी कहते हैं कि रिसोर्सेस अपना, और सरकार कहते हैं कि रिसोर्सेस हमारा, और सरकार कहते हैं हमारा बट नॉट टू बी गेट विद सरकार. सरकार सेज इट इज आवर्स टू बी अक्वायर्ड एंड हैज बीन अक्वायर्ड टू बी हैंडेड ओवर टू कॉर्पोरेट्स. इट इज नॉट ओनली कि लोगों का और सरकार का, इट इज लोगों का और सरकार कहते कि अपना, लेकिन कॉर्पोरेट लोगों को देना, कंपनियों को देना, दैट इज द मूल क्वेश्चन. And therefore, this has been a continuous kind of struggle which has been taking place in the entire Adivasi thing. Now, why this has been going on? Obviously, in some places, so there are going to be Adivasis who are going to withstand this, who are going to resist this. While you're using resources in a sense. मतलब जीने का जो साधन है वो जाते हैं, हाँ वो एक बात है. दूसरी बात है कि जब विरोध करते हैं, इट वुड बी काइंड ऑफ फायरिंग शेल टेक प्लेस, दोस काइंड ऑफ थिंग्स टेक प्लेस. बट इन एडिशन, सो देयर इज वन लेवल, देयर इज दैट